दोस्तों, आप देख रहे हैं ये कल्चर पॉम को। ये कल्चर पॉम तब ऐसे करता है जब ये बहुत ही ज़्यादा आनंद ले रहा हो और बहुत ही ज़्यादा खुश हो, नींद अच्छे से आ रही हो, तब ये उल्टा लेट जाता है। देखा होगा आपने, इसकी चारों टांगे ऊपर हैं, देख लो। और ये बहुत ही आनंद से सो रहा है। इसको मैं बुला भी रहा हूँ, मेरी बात नहीं सुन रहा, क्योंकि इसको बहुत ही ज़्यादा सोने में आनंद आ रहा है। अभी आप देख सकते हैं, देखो इसको हम चारों तरफ से यहाँ से देखते हैं। ये देखो, इसके चार टांगे ऊपर हैं, 1 2 3 4। और इसका फेस, इसने अपना फेस अपने यहाँ टांगों के बल नीचे छुपाया हुआ है, यहाँ पे देख सकते हो। और ये बहुत ही आनंद से सो रहा है। ये 1 साल का कल्चर पॉम बेबी, छोटा सा बेबी है अपने पास। और ये यहीं सोता है, यहीं खेलता है, यहीं हंसता है, यहीं रोता है। अब देखो, इसको पता लग गया है। अब ये देखो, पूरा करेगा, पूरा करके फिर ये, इसको पता लग गया है मैं वीडियो बना रहा हूँ। ये बहुत ज़्यादा चुस्त है। अब ये कोई रिएक्ट नहीं करेगा, जानबूझ के सो जाएगा। ये बहुत ज़्यादा चुस्त और चुस्त है। अभी सुस्ती आ रखी है क्योंकि सो रहा है, वैसे बहुत चुस्त है, बहुत चालाक होता है, बहुत चालाक है।